ठीक है भाई। ओनली 1400 करोड़ पीसी की कॉस्ट है, ओनली 1400 करोड़। तू 2 बिलियन लिखा तूने तो बींचत। यार देख 100,000 करोड़ के बाद ना मैं गिनना बंद कर देता हूँ, उसके बाद कोई भी भाई वैल्यू मेरे चलती मेरे है। पैसे होने वाले थे गाड़ी खरीदने लायक ऑलमोस्ट, एक उसमें हो जाएगा। पर दिक्कत पता है क्या, अभी ऑटोमेटिक स्टार्ट ना हो जाए तब तक नहीं होगी। 4 लोग पूरे चाहिए होते हैं। तू सुशी तू किसकी बात कर रहा है? सुशी तू को रियल आना में ना बात कर रहा है गाड़ी की, या ऐसी बात कर रहा है? भाई, रियल में क्यों खरीदूंगा मैं गाड़ी भाई। है मेरे पास जो है, छोटी मोटी चल जाती है, काम चल जाता है अपना गेम में भाई। माजराटी ले ले, ये क्या लगाया तूने वैसे? नहीं भाई हमें नहीं चाहिए। माजराटी ले ले, माजराटी। माजराटी। माजराट नहीं भाई, मर्सिडीज, मर्सिडीज नहीं भाई। बढ़िया है ना भाई, मैं बता रहा हूँ। माजराटी ले और शो ऑफ कर भाई लाइव स्ट्रीम पे, उनको शो ऑफ कर जिनने पैसे एक दिए हैं काम करता हूँ, ग्रीन स्क्रीन की जगह पीछे गाड़ी गाड़ी के। खड़ी कर दूंगा, है ना। है ग्रीन हाँ, स्क्रीन की जगह पीछे गाड़ी खड़ी कर दूंगा और फिर करेंगे स्ट्रीम कमरे के अंदर ही। ओ गाड़ी के अंदर सो यस रहे हैं बहनचोद। यस एसी की यस जरूरत नहीं, एसी यस गाड़ी के अंदर चल रहा है भाई। पैसे बचा रहे हैं। यस ये यस। पैसे तो सारे उधर फूक दोगे तुम। ऐसे जब कोई अपनी गाड़ी शो ऑफ करता है ना, ऐसे पब्लिक के सामने, मेरे को ऐसे खासकर स्ट्रीमर्स, ठीक है, मुझे ऐसे लगता है कि बहुत ही ऐसे जैसे अपने पापा को बोल रहे हो, पापा देखो मैंने ले लिया, देखो पापा क्या मैंने लिया? ले लिया, कहाँ तक? गाड़ी ले ली भाई। नहीं, गाड़ी ले ली, कहाँ पापा तक ले देखो, लिया? पापा ने पैसे दिए, पापा को अरे पापा देखो गाड़ी ले ली। पापा को बोल रहे पापा थोड़ी तमीज में, ठीक है, थोड़ी तमीज में, समझ रहे हो, अब गाड़ी ले लिया मैंने, वो किस चक्कर में। थैंक यू तुमको चलाना ब्रदर, है? आई नो। उड़ाओ मेरे को बस Thank स्नैच you. ड्रॉप कर दो मेरा। पीसी स्पेक्स बोलो भाई। ओए सरन बता दियो पीसी स्पेक्स। Ryzen 9 5900X और 3090 सुप्रीम एक्स। और कुछ भी होता है पीसी में बाकी अबे यार बहुत SSD एक एक चीज क्या बताएंगे भाई। अब SSD का वही भाई होता है 980 Pro लगी है, 1 TB वाली, 4 TB हार्ड डिस्क लगी है, और मदरबोर्ड है इसका फॉर्मूला। इसका फॉर्मूला आता है। कौन सा फॉर्मूला? कौन सा फॉर्मूला भाई, कौन सा फॉर्मूला आता है? एक ही आता है चाचा। एसूस का फॉर्मूला। तो ये तू नहीं बन जाता एसूस? तुझे एसूस का फॉर्मूला होता तू ही बन जाता एसूस। कैटलिस्ट भी चाहिए होता है, कैरी मिनाटी कैटलिस्ट। इन लोगों को पैसे भाई कैटेगरी समझ में नहीं आएगा भाई, तू क्या बात कर रहा है? आगे एचपी से और बड़ा समझ आएगा रिसेट को। बाय योर लेटेस्ट ROG फोन टुडे। भाई ऊपर उतारिए भाई ऊपर। अरे वाह डैडी वाह,